अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हकीम अहमद रज़ा अशरफ़ी क़ादरी यूनानी दवाख़ाना से आपकी खिदमत में एक छोटा सा नुस्ख़ा लेकर आया हूँ। छोटा है लेकिन बहुत कामयाब है। इंशाअल्लाह ताला आपको इस नुस्खे से बहुत फ़ायदा होगा। मेरी आपसे गुजारिश है, दिली इल्तमास है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। नुस्ख़ा ये है, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, आप इसको नोट कर लीजिए। पिस्ता के फूल आपको पंसारी के यहाँ से लेकर आने हैं। तकरीबन 10 से 20 ग्राम ले आइए आप, या 50 ग्राम ले आइए। उनको बारीक तरीके से आप पीस लीजिए। पीसने के बाद में आपको 1 से 2 चुटकी पिस्ता के फूल पिसा हुआ जो है वो लेना है और उसमें ज़रूरत के हिसाब से शहद मिलाकर उसको चाट लेना है। जैसी भी खांसी हो, इंशाअल्लाह ताला वो खांसी आपकी ख़त्म हो जाएगी। बहुत शानदार, आसान तरीन तैयार होने वाला नुस्ख़ा है ये। आप इसको इस्तेमाल करें और अच्छा लगे तो आगे भी इस नुस्खे को आपको फ़ायदा पहुँचे तो आगे भी इस नुस्खे को आप बताएं। और हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो आगे अपने दोस्तों में भी शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।